So we'll go ahead with PYQs of JEE Mains of Oscillation Chapter. Pehla question, a particle performs simple harmonic motion with amplitude A. Its speed is trebled, trebled matlab 3 times. So jo bhi speed tha wo 3 guna ho gaya. At the instant that is at a distance 2A by 3. So jab particle 2A by 3 distance pe tha to uska speed triple ho gaya. From equilibrium position, the new amplitude of the motion is. सिंपल सा क्वेश्चन है. देयर आर टू केसेस. सबसे पहले यू हैव टू अंडरस्टैंड, यू हैव टू नो कि v इक्वल्स टू ओमेगा अंडर रूट ऑफ a स्क्वायर माइनस x स्क्वायर होता है. और आपको क्लियरली बोला है कि x इक्वल्स टू 2a बाय 3 है. तो देयरफॉर यू हैव v इक्वल्स टू ओमेगा अंडर रूट ऑफ a स्क्वायर माइनस 2a बाय 3 का स्क्वायर. So which is equals to v equals to omega under root of a square minus 2 square is 4, 4a square by 9. So 9a square minus 4a square is 5a square. So you have v equals to omega under root of 5a square by 9. Matlab v equals to omega root 5a by 3. Equation number 1. Ye tha. जब पार्टिकल x इक्वल्स टू 2a बाय 3 पे पहुंचा, अब तक हमने स्पीड को ट्रिपल किया नहीं है. जब वो वहां पे पहुंचा तब उसका इनिशियल स्पीड कितना था? ओमेगा रूट 5a बाय 3. अब तुम उसका स्पीड ट्रिपल कर रहे हो. तो नाउ द न्यू स्पीड वी न्यू इज 3 टाइम्स ऑफ इनिशियल स्पीड. ट्रिपल कर दिया. व्हाट इज द फार्मूला फॉर स्पीड? ओमेगा अंडर रूट ऑफ a स्क्वायर माइनस x स्क्वायर. So what will be v nu? Omega under root of a nu square minus x square, right? Now some of you may get little confused कि अगर हम speed को triple कर रहे हैं तो time period change होगा क्या? अगर time period change होगा तो omega भी change होगा. लेकिन ऐसा question में कुछ बोला नहीं है. मतलब हमको यहाँ पे assume करना पड़ेगा कि time period remains constant. तो पहले वो assume करके question solve करना है. So you have this particular equation for new speed, which is 3 times of initial, वो तुमने पहले find कर लिया, omega root 5a by 3, correct? Good, omega omega cancel हो गया, 3, 3 भी cancel हो गया. Then if I square, तो a new square minus x square equals to 5a square. So a new, new amplitude square minus x square, what is x? वही x 2a by 3, 2a by 3 का square, 4a square by 9 equals to 5a square. So therefore, you get a new square equals to 5a square plus, right hand side log of the plus, 4a square by 9. तो कितना हो गया ये? A new square equals to 9 5 45 plus 4. 49 a square by 9. So a new will be 49 the root is 7, 7a by 3. So answer should be 7a by 3. Hai kya? Yes. Ek bar verify kar lo if it is correct. Option C. Good. Next question. Two simple harmonic motions are represented by equations y1 equal to 0.1 sine of 100 pi t plus pi by 3 and y2 equals to 0.1 cos pi t. The phase difference of velocity of particle 1 with respect to particle 2 will be. आपको phase difference of velocity पूछा है दो particles में. पहला particle था, उसका displacement equation है 0.1 sine of 100 pi t plus pi by 3. How do you find out velocity? Displacement day of velocity kaise find karte ho? Derivative. So iska velocity mil jayega dy1 by dt. So you have 0.1 sine ka derivative hota hai cos of 100 pi t plus pi by 3. Fir tum iska derivative loge. What is derivative of 100 pi t plus pi by 3? 100 pi. क्योंकि विथ रिस्पेक्ट टू टाइम है ना डेरिवेटिव, तो ये तो कांस्टेंट है, इसका तो डेरिवेटिव जीरो आ गया, करेक्ट. 100 पाई टी का डेरिवेटिव कितना होगा? 100 पाई. तो दैट इज द डेरिवेटिव.
देन यू हैव सेकेंड पार्टिकल वाई टू इक्वल्स टू 0.1 कॉस पाई टी एंड यू टेक डेरिवेटिव टू फाइंड आउट वेलोसिटी ऑफ सेकेंड पार्टिकल तो डी वाई टू बाई डी टी 0.1 कॉस का डेरिवेटिव माइनस साइन राइट और साथ में पाई टी का डेरिवेटिव कितना होगा पाई. यहाँ तक क्लियर? कुछ नहीं अब तो डेरिवेटिव से लिए. अब प्रॉब्लम ये है कि जब आपको फेज डिफरेंस बोला हो, फेज डिफरेंस तुम तब निकाल सकते हो जब दोनों साइन या दोनों कॉस हो. यहाँ पे एक कॉस है एक साइन है तो यू कैन नॉट फाइंड आउट फेज डिफरेंस. तो इसके लिए या तो कॉस को साइन में कन्वर्ट करो या साइन को कॉस में कन्वर्ट करो, विच एवर इज कम्फर्टेबल टू यू. तो आई विल कन्वर्ट दिस साइन इन टू कॉस. तो आई कैन राइट डाउन दिस एज 0.1 पाई माइनस साइन पाई टी. करेक्ट? तो कॉस में कैसे कन्वर्ट हो गई? हाउ टू कन्वर्ट माइनस साइन पाई टी इंटू कॉस या फिर साइन पाई टी इंटू कॉस? ट्रिग्नोमेट्री पे आके अटक जाते हैं. आई वॉन्ट एन आंसर फ्रॉम योर साइड. चलो थोड़ा ट्रिग्नोमेट्री बता दो. पहले क्वाड्रेंट में कौन कौन पॉजिटिव? सब पॉजिटिव. दूसरे क्वाड्रेंट में साइन एंड वन अपॉन साइन. कॉस पॉजिटिव होता है क्या? नहीं. नहीं कॉस क्या होता है? नेगेटिव. तो माइनस साइन थीटा को मैं कॉस ऑफ पाई बाई टू प्लस थीटा लिख सकता हूँ क्या? यस और नो? कैन आई यूज दिस फॉर्मूला? कैन आई राइट डाउन कॉस ऑफ पाई बाई टू प्लस थीटा एस माइनस साइन थीटा? यस कि नो? यस. हा हा लिख सकते हो. तो आपके पास था माइनस साइन पाई टी. तो कैन आई राइट डाउन माइनस साइन पाई टी एस कॉस ऑफ पाई बाई टू, पाई बाई टू प्लस पाई टी? लिख सकते हैं कि नहीं? लिख सकते हैं. यस. सो देयरफॉर यू हैव वी टू इक्वल्स टू 0.1 पाई कॉस ऑफ पाई बाई टू प्लस पाई टी. अब आप इक्वेशन नंबर वन को मतलब वेलोसिटी ऑफ फर्स्ट पार्टिकल को इक्वेशन नंबर टू मतलब वेलोसिटी ऑफ सेकंड पार्टिकल के साथ कंपेयर करो और हमको फेज कंपेयर करना है. फेज डिफरेंस कंपेयर करना है. व्हाट इज द फेज ऑफ फर्स्ट पार्टिकल? पाई बाय थ्री. व्हाट अबाउट सेकेंड? पाई बाय टू. ये हो गया फाई टू. तो व्हाट इज फेज डिफरेंस? डेल्टा फाई विच इज फाई टू माइनस फाई वन. फाई टू कितना आ गया? पाई बाय टू. और फाई वन कितना है? पाई बाय थ्री. व्हाट इज पाई बाय टू माइनस पाई बाय थ्री? पाई बाय सिक्स. तो आंसर कितना आना चाहिए? पाई बाय सिक्स. तो आंसर इज पाई बाय सिक्स, ऑप्शन बी. वैसे जस्ट टू टेल यू, नहीं माइनस नहीं आएगा. पाई बाय टू इज 45, पाई बाय सिक्स इज 30. 45 में से तुम 60 माइनस, 45 में से तुम 30 माइनस करो तो नेगेटिव कब से हो गया? पॉजिटिव है वो. हाँ अभी लोग तो थोड़ा कन्फ्यूजन ये भी है, होता है, उल्टा क्यों नहीं लिखा है ना? फाइव वन माइनस फाइव टू क्यों नहीं लिखा? फिर बताता हूँ आंसर क्या दिया, पहले चेक कर लो. गलत दे दिया, कोई बात नहीं, तो देख लेंगे. यू सी फर्स्ट इज डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन विच हैज साइन इन दैट, द अदर इज अ डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन विच हैज कॉस इन दैट. साइन और कॉस में से कौन लीड करता है? साइन लीड करता है. अच्छा साइन जीरो कितना होता है? जीरो. कॉस जीरो कितना होता है? तो लीड कौन कर रहा है? मतलब जो सेकेंड पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट है उसका फेज ज्यादा है, वो आगे है, फेज ज्यादा है उसका. क्योंकि वैसे क्वेश्चन यही खत्म हो गया था. यू आर राइट, ऑप्शन इज सी बराबर है. लेकिन क्वेश्चन सॉल्व किए बिना कैसे आंसर थे वो भी देख लो. आई टोल्ड यू साइन और कॉस में कितना फेज डिफरेंस? पाई बाई टू. और यहाँ पे एक एक्स्ट्रा पाई बाई थ्री था. तो इस कॉस को मैं साइन में कन्वर्ट करता, कॉस को साइन में कन्वर्ट करने के लिए प्लस क्या करते हो? पाई बाई टू. तो यहाँ पे क्या आता? पाई बाई टू. यहाँ पे क्या है? पाई बाई थ्री. तो पाई बाई थ्री माइनस पाई बाय टू, ऑप्शन सी इज करेक्ट. लेकिन सॉल्व नहीं करना था. क्यों नहीं करना था? जितना फेज डिफरेंस डिस्प्लेसमेंट के इक्वेशन में होता है उतना ही फेज डिफरेंस वेलोसिटी के इक्वेशन में भी होता है. ऐसा होता है क्या? यस. तो यू नीड टू रिमेम्बर. थोड़ा सा क्लैरिटी के लिए आप वापस बता देता हूँ. आंसर आ गया, आंसर का कोई प्रॉब्लम नहीं है, आंसर आ गया. लेकिन इतने स्टेप सॉल्व करने का कोई मतलब नहीं था. क्यों नहीं था?
जब आप सिंगल पार्टिकल की बात करते हो, सिंगल पार्टिकल डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी में पाई बाय टू का डिफरेंस होता है, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन में पाई बाय टू का डिफरेंस होता है, डिस्प्लेसमेंट और एक्सेलरेशन में पाई का डिफरेंस होता है, यस और नो? लेकिन यहाँ पे सिंगल पार्टिकल है क्या? नहीं, दो पार्टिकल है। जब दो पार्टिकल को कंपेयर करते हो तो याद रखना, इसके आगे दोनों पार्टिकल के डिस्प्लेसमेंट में जितना फेज डिफरेंस है उतना ही फेज डिफरेंस वेलोसिटी में होता है और उतना ही फेज डिफरेंस एक्सेलरेशन में ही होता है, रिमेंबर। तो व्हेन यू कंपेयर टू पार्टिकल्स, द फेज डिफरेंस बिटवीन डिस्प्लेसमेंट ऑफ द टू पार्टिकल्स, द फेज डिफरेंस बिटवीन वेलोसिटी ऑफ द टू पार्टिकल एंड द फेज डिफरेंस बिटवीन एक्सेलरेशन ऑफ द टू पार्टिकल इज ऑलवेज सेम, तो तुमको वेलोसिटी निकालने की जरूरत ही नहीं थी, तो डायरेक्ट डिस्प्लेसमेंट ज्यादा कैसे आता? ये साइन है कि नहीं? इस ये कॉस है क्या? हाँ, साइन और कॉस कंपेयर करेंगे क्या? नहीं। इसको किस में कन्वर्ट करना है? साइन में। कैसे करते हो? पाई बाई टू प्लस पाई टी, तो इसका फेस कितना हो गया? पाई बाई टू। इसका कितना है? पाई बाई थ्री। व्हाट इज पाई बाई थ्री माइनस पाई बाई टू? माइनस पाई बाई सिक्स। तो वेलोसिटी निकालने की जरूरत ही नहीं है, ऐसे क्वेश्चन सिर्फ आपका टाइम वेस्ट करने के लिए होते हैं। तो एनीवेज, हो गया टाइम वेस्ट, अभी तो लिख लो। तो व्हेन कैन वी हैव फाइव और सिक्स आंसर, दैट इज डिपेंडेंट ऑन द क्वेश्चन। इफ यू रीड द क्वेश्चन केयरफुली, दे हैव आस्क्ड यू टू फाइंड आउट द फेज डिफरेंस ऑफ पार्टिकल वन विथ रिस्पेक्ट टू पार्टिकल टू। देखो, लिखा है क्वेश्चन में ऐसा, फेज डिफरेंस ऑफ वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल वन विथ रिस्पेक्ट टू टू, मतलब फाइव वन माइनस फाइव टू, उल्टा लिखा होता तो फाइव टू माइनस फाइव वन, तो आंसर क्या आता? फाइव बाय सिक्स। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, ओह वेरी गुड क्वेश्चन। टू पार्टिकल्स आर एग्जीक्यूटिंग सिंपल हार्मोनिक मोशंस ऑफ सेम एम्पलीट्यूड ए। हमारे पास दो पार्टिकल्स है विच आर एग्जीक्यूटिंग एसएटएम ऑफ सेम एम्पलीट्यूड ए एंड फ्रीक्वेंसी ओमेगा, दोनों का फ्रीक्वेंसी भी सेम है अलोंग एक्स एक्सिस। देयर मेन पोजीशन इज सेपरेटेड बाय एक्स नॉट, वेयर एक्स नॉट इज ग्रेटर देन द एम्पलीट्यूड ए। ओके, इफ द मैक्सिमम सेपरेशन बिटवीन देम इज एक्स नॉट प्लस ए, द फेज डिफरेंस बिटवीन देयर मोशंस इज। अच्छा क्वेश्चन है, तो पहले क्वेश्चन समझ लो। हमारे पास दो पार्टिकल्स है, बोथ पार्टिकल्स आर परफॉर्मिंग एस एच एम विथ सेम एम्पलीट्यूड एंड फ्रिक्वेंसी। तो एक काम करते हैं, मान लेते हैं ये पहला पार्टिकल का पाथ है एम्पलीट्यूड इज ए और दूसरे पार्टिकल का पाथ है एम्पलीट्यूड इज ए, राइट? आपको बोला है द डिस्टेंस बिटवीन द मेन पोजिशन ऑफ द टू, द सेपरेशन बिटवीन द मेन पोजिशन इज एक्स नॉट, मतलब यहां से यहां तक का जो सेपरेशन है वो एक्स नॉट है, एक्स नॉट। और आगे बोला है इफ द मैक्सिमम सेपरेशन बिटवीन देन, क्योंकि पार्टिकल्स आर मूविंग तो हर बार पार्टिकल का डिस्टेंस सेम नहीं होगा, कभी कम होगा कभी ज्यादा होगा, ऐसा होगा ना? क्योंकि इफ आई हैव टू पार्टिकल्स, सपोज वन पार्टिकल इज अलॉन्ग दिस पाथ एंड सपोज यू हैव अदर पार्टिकल विच इज अलॉन्ग दिस पाथ, तो किसी इंस्टेंट पे दे आर क्लोज टू इच अदर, किसी इंस्टेंट पे दे आर सेपरेटेड, सेपरेटेड मतलब लार्ज डिस्टेंस है, सो दे आर सेपरेटेड एट लार्ज डिस्टेंस, मैक्सिमम डिस्टेंस। तो जो मैक्सिमम डिस्टेंस है वो कितना है? एक्स नॉट प्लस ए। द फेज डिफरेंस बिटवीन देयर मोशन इज, फेज डिफरेंस बिटवीन देयर मोशन इज। क्वेश्चन समझा? यू हैव टू पार्टिकल्स, बोथ हैव सेम एम्पलीट्यूड सेम ओमेगा, द सेपरेशन बिटवीन देयर मेन पोजिशंस इज हाउ मच? हाउ मच? एक्स नॉट, एक्स नॉट। द मैक्सिमम सेपरेशन बिटवीन दीज टू इज एक्स नॉट प्लस ए, तो मैक्सिमम डिस्टेंस बिटवीन टू पार्टिकल्स कैन बी एक्स नॉट प्लस ए, नॉट मोर देन दैट। वॉट इज द फेज डिफरेंस बिटवीन द टू पार्टिकल्स? बताओ कैसे सॉल्व करोगे? हाउ टू सॉल्व? बताओ, हाउ डू यू प्लान टू सॉल्व दिस क्वेश्चन? यस, हाउ डू यू प्लान टू सॉल्व दिस क्वेश्चन? चलो, यहाँ ध्यान, सबका ध्यान यहाँ पे होना चाहिए, नन ऑफ यू शुड बी डिस्कसिंग, पे अटेंशन। ये पूरा इंफॉर्मेशन इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए इररिलेवेंट है, सेपरेशन बिटवीन मीन पोजिशन एक्स नॉट कोई काम का नहीं है हमारे लिए, हमारे लिए काम का सिर्फ ए और ओमेगा।
बाकी सब क्यों दिया तुमको कंफ्यूज करने के लिए, एज यूजुअल यू डू नॉट नीड एनी ऑफ द अदर इंफॉर्मेशन। फेज डिफरेंस निकालना मतलब पहले आपको दोनों का डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन निकालना पड़ेगा, वही तो बताया पिछले क्वेश्चन में मैंने। आपके पास डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन अगर होगा तो दोनों के फेज को माइनस कर लो, फेज डिफरेंस हो गया। तो अगर पहला पार्टिकल है, पहले पार्टिकल का मैं डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन लिख सकता हूँ ए साइन ऑफ ओमेगा टी प्लस सम इनिशियल फेज फाई वन। दूसरे पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन आ जाएगा ए साइन ओमेगा टी प्लस फाई टू, राइट। तो इफ आई सब्ट्रैक्ट दीज टू एक्स वन माइनस एक्स टू बराबर गुड। सब्ट्रैक्ट करना या ऐड करना, दो एस एच एम जिनका फ्रिक्वेंसी सेम हो उनका एडिशन या सब्ट्रैक्शन भी एस एच एम होता है। अगर तुम ये शो कर दिए तुम्हारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो एक्स वन माइनस एक्स टू इज ए साइन ओमेगा टी प्लस फाइव वन माइनस ए साइन ओमेगा टी प्लस फाइव टू। ए आ गया कॉमन तो एक्स वन माइनस एक्स टू इक्वल्स टू ए आ गया कॉमन साइन ओमेगा टी प्लस फाइव वन माइनस साइन ओमेगा टी प्लस फाइव टू। व्हाट इज साइन सी माइनस साइन डी? टू, बस टू के आगे क्या वो कंफ्यूजन है। टू व्हाट? टू टू साइन सी माइनस डी बाई टू इंटू कॉस सी प्लस डी बाई टू। नहीं याद पूरा ट्रिग्नोमेट्री, मैंने लिंक भेजा था शायद ट्रिग्नोमेट्री का लेक्चर का, आपने देखा नहीं। पूरा ट्रिग्नोमेट्री इज बेस्ड ऑन अ सिंगल फॉर्मूला विच इज साइन ए प्लस बी। दिस इज हाउ आई थिंक, आई एम नॉट सेइंग कि फॉर्मूला इज ट्रिग्नोमेट्री, बट दिस इज व्हाट आई फील। ये पता तो सब पता है, साइन ए कॉस बी प्लस कॉस ए साइन बी। तो थोड़ा सा अभी टाइम ट्रिग्नोमेट्री में जाएगा, 10 मिनट मैक्सिमम। अगर ये पता है तो तुमको साइन ऑफ ए माइनस बी पता है, साइन ए कॉस बी माइनस कॉस ए साइन बी। अगर ये पता है तो तुमको कॉस ऑफ ए प्लस बी अपने आप समझ में आ जाएगा, क्योंकि साइन में साइन साइन कॉस होता है, साइन साइन कॉस, और प्लस तो प्लस, कॉस में कॉस कॉस होता है, कॉस कॉस कॉस। तो कॉस ए कॉस बी प्लस तो यहाँ माइनस साइन ए साइन बी। और जब कॉस ऑफ ए प्लस बी करते हो तो बन जाता है, सॉरी कॉस ऑफ ए माइनस बी करते हो तो बन जाता है कॉस ए कॉस बी प्लस साइन ए साइन बी। ये चार इक्वेशंस हैं, इसमें से पहले दो इक्वेशंस को ऐड करोगे तो एक नया इक्वेशन मिलेगा, सब्ट्रैक्ट करोगे तो एक नया इक्वेशन मिलेगा, थ्री और फोर को ऐड करोगे तो एक नया इक्वेशन मिलेगा, और माइनस करोगे तो और एक इक्वेशन मिलेगा। कौन सा इक्वेशन मिलेगा देख लो। पहले तो तुम अच्छे से ध्यान दो, तुमको यहाँ पे बीच में माइनस चाहिए, क्या चाहिए? माइनस। तो यू सब्ट्रैक्ट दीज टू, व्हेन यू सब्ट्रैक्ट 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 सब्ट्रैक्ट, ये गया है? हाँ कि ना? यस। तो लेफ्ट हैंड साइड से आ गया तुम्हारे पास साइन ए प्लस बी माइनस साइन ए माइनस बी, और राइट हैंड साइड पे आ गया ये प्लस प्लस हो गया, दो बार हो गया, टू कॉस ए साइन बी बराबर। हाँ कि ना? यस नो? यस यस। अब इसके बाद तुम कोई अजम्पशन लेते हो, पता है क्या लेते हो अजम्पशन? ए प्लस बी को सी बोलते हो और ए माइनस बी को डी बोलते हो, फिर इन दोनों को ऐड करते हो। तो इफ यू ऐड दिस टू ए प्लस ए इज टू ए, बी माइनस बी गया इक्वल टू सी प्लस डी, तो ए आ गया सी प्लस डी बाई टू। और जब इनको सब्ट्रैक्ट करते हो, सब्ट्रैक्ट करके देखो, ए में से ए गया गया, बी माइनस और माइनस बी टू बी, तो क्या हो गया सी माइनस डी। तो ये हो गया बी इक्वल्स टू सी माइनस डी बाई बराबर करेक्ट। अब ये ए और बी की वैल्यू ऊपर जाएगी, साइन ऑफ ए प्लस बी, लेकिन व्हाट इज ए प्लस बी सी, माइनस साइन ऑफ ए माइनस बी, बट व्हाट इज ए माइनस बी डी। तो साइन सी माइनस साइन डी इक्वल टू टू कॉस ए, व्हाट इज ए सी प्लस डी बाई टू इंटू साइन बी, व्हाट इज बी सी माइनस डी बाई टू। तो यही तो मैंने बोला था ना, टू कॉस सी प्लस डी बाई टू इंटू साइन सी माइनस डी बाई टू, दिस इज व्हाट आई टोल्ड यू दैट इज साइन सी माइनस साइन डी। अब ये फॉर्मूला तुमको अप्लाई करना है टू सॉल्व दिस क्वेश्चन हियर, बिकॉज यू हैव साइन ऑफ सी, दिस इज सी, दिस इज डी। तो अप्लाई अप्लाई दैट फॉर्मूला। तो यू हैव एक्स वन माइनस एक्स टू इक्वल्स टू ए टू कॉस ऑफ सी प्लस डी,
ओमेगा टी प्लस फाइव वन प्लस ओमेगा टी प्लस फाइव टू बाई टू बराबर सी प्लस डी बाई टू यस साइन सी माइनस डी ओमेगा टी प्लस फाइव वन इज सी माइनस ओमेगा टी माइनस फाइव टू बाई टू बराबर करेक्ट यस गुड सही है तो यू हैव एक्स वन माइनस एक्स टू इक्वल्स टू टू ए टू ए टू ए कॉस ऑफ टू ओमेगा टी अब देखो ओमेगा टी टू ओमेगा टी और डिवाइड बाई टू मैं टर्म्स भी सेपरेट कर रहा हूँ साथ साथ में और क्या था फाइव वन प्लस फाइव टू और इसको भी डिवाइड में क्या करूंगा टू कुछ नहीं था टू ओमेगा टी प्लस फाइव वन प्लस फाइव टू था अपॉन टू था मैंने दो टर्म सेपरेट कर लिए नहीं भी करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि यहाँ पर जरूरत ही नहीं है उसकी आपको जरूरत साइन की पड़ेगी बताता हूँ क्यों यू हैव हाउ मच इज दिस वॉट कैंसल्स आउट ओमेगा टी वट यू हैव इज फाइव वन माइनस फाइव टू बाई Now, if you look at this equation, I told you right now, a few minutes back, कि दो SHM का addition या subtraction भी क्या होता है SHM. और जब तुम SHM का displacement का equation assume कर रहे हो कि displacement is equal to amplitude into sine of something, है ना? Amplitude into sine of something. तो दोनों को add subtract करने के बाद भी क्या होना चाहिए? एम्पलीट्यूड इंटू साइन ऑफ समथिंग होना चाहिए तब जाके SHM का कॉम्बिनेशन SHM होगा ना अगर आपके पास दो इक्वेशन है डिस्प्लेसमेंट के और दोनों बोल रहे हैं कि एम्पलीट्यूड इंटू साइन ऑफ फेस तो दोनों को मर्ज करके जो नया इक्वेशन बनेगा वो भी क्या होना चाहिए एम्पलीट्यूड इंटू साइन ऑफ फेस तो एक बार बताओ ये जो तुमने सब लिखा इसमें ये पूरा का पूरा पता है क्या बनने वाला है रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड क्या बनने वाला है रिजल्टेंट क्योंकि मैंने अब भी बोला ये दोनों विल बी SHM इफ एंड ओनली इफ इन दोनों का कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला और ओरिजिनल फॉर्मूला सेम हो तो वहां पे क्या था एम्पलीट्यूड इनटू साइन ऑफ फेस एम्पलीट्यूड इनटू साइन ऑफ फेस पक्का क्या यहां तक क्लियर है यस इसका मतलब रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड इज टू ए कॉस ऑफ ओमेगा टी टू ओमेगा टी बाई टू इज ओमेगा टी प्लस फाइव वन प्लस फाइव टू बाई टू विच वी डू नॉट नीड हमको जरूरत ही नहीं है इसकी हमको जरूरत इसकी थी ठीक गुड यस नो यस तो अब मैं लिख सकता हूं एक्स वन माइनस एक्स टू इक्वल्स टू आर साइन ऑफ फाइव वन माइनस फाइव टू बाई टू नाउ कमिंग बैक टू द क्वेश्चन अब फेज डिफरेंस निकालना है मतलब फाइव वन माइनस फाइव टू निकालना है अब थोड़ा सा जो बाकी इन्फॉर्मेशन था जो मैंने तुमको बोला काम में नहीं आएगा वो अब काम में आएगा क्या करेंगे इसके बाद बताओ हाउ टू सॉल्व आफ्टर दिस स्टेप अब काम में आएगा जेई मेंस का क्वेश्चन है ऐसा तो नहीं दे देंगे ना आपको कुछ तो काम में आना चाहिए एक्स वन माइनस एक्स टू इक्वल्स टू ए थोड़ा सा सही है थोड़ा सा गलत है यू आर राइट व्हेन यू से एक्स वन माइनस एक्स टू इक्वल्स टू ए यू आर राइट हियर यू आर राइट तो आ गया ए इक्वल्स टू आर साइन ऑफ फाइव वन माइनस फाइव टू थोड़ा सा गलत है तो भैया सही है बाकी कुछ तो रह गया क्वेश्चन पढ़ो क्वेश्चन ऐसा नहीं चलता हर चीज टीचर नहीं करके देने वाला मैक्सिमम सेपरेशन तो एक्स वन माइनस एक्स टू इज ए दैट इज व्हाट ही सेड लेकिन मैक्सिमम सेपरेशन के लिए डिस्प्लेसमेंट भी मैक्सिमम होना चाहिए एम्पलीट्यूड मैक्सिमम होना चाहिए एम्पलीट्यूड मैक्सिमम कब होगा जब कॉस की वैल्यू कितनी होगी हाँ वन तो ऑल्सो इतना डिटेल सोल्यूशन कहीं नहीं मिलेगा आपको इसलिए ध्यान दो ऑल्सो फॉर मैक्सिमम तो पहले तो ये बात आ गई ये है मैक्सिमम सेपरेशन के लिए फॉर मैक्सिमम सेपरेशन यू हैव एक्स वन माइनस एक्स टू इक्वल्स टू ए अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन ऑल्सो फॉर मैक्सिमम सेपरेशन कब होता है व्हाट इज द मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ऑफ द पार्टिकल एम्पलीट्यूड तो व्हाट इज द मैक्सिमम एम्पलीट्यूड व्हेन सेपरेशन इज मैक्सिमम मतलब फॉर मैक्सिमम सेपरेशन आर शुड ऑल्सो बी मैक्सिमम
आर मैक्सिमम कब होगा, आर किस पे डिपेंड करता है, कॉस पे, इसका मतलब कॉस की वैल्यू मैक्सिमम होनी चाहिए, व्हाट इज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ कॉस, कितनी, वन, यस, तो ये क्या होना चाहिए, वन, तो आर की वैल्यू क्या होनी चाहिए, टू ए, तो अब जब आप इक्वेशन नंबर वन में इक्वेशन नंबर टू सब्स्टिट्यूट करोगे, देयर फोर फ्रॉम वन एंड टू यू विल गेट, इक्वेशन नंबर वन था ए इक्वल्स टू, ए इक्वल्स टू आर, लेकिन आर कितना आया, टू ए, टू ए साइन ऑफ फाइव वन माइनस फाइव टू बाय टू, ए ए क्या हो गया, कैंसल, तो क्या आ गया, वन बाय टू, टू को शिफ्ट कर दिया, साइन ऑफ फाइव वन माइनस फाइव टू बाय टू, साइन की वैल्यू वन बाय टू कौन से एंगल पे होती है, पाई बाय सिक्स की पाई बाय थ्री, पाई बाय सिक्स, राइट, इसका मतलब क्या हो गया, पाई बाय सिक्स इक्वल्स टू फाइव वन माइनस फाइव टू बाय टू, वन जा एंड थ्री जा, तो व्हाट इज द फेस डिफरेंस, पाई बाय थ्री, तो फाइव वन माइनस फाइव टू इक्वल्स टू पाई बाय थ्री, देखो आंसर में पाई बाय थ्री होना चाहिए, है, और ऑप्शन बी भी होना चाहिए, है ना, गुड, तो इंपॉर्टेंट स्टेप्स क्या थे, मैं रिपीट करता हूँ, थोड़ा सा क्वेश्चन लेंदी है, अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन अच्छे से रीड नहीं करोगे तो समझेगा ही नहीं, फिर हमारे पास दो पार्टिकल्स थे विच आर एग्जीक्यूटिंग एस एच एम हैविंग सेम एम्पलीट्यूड एंड सेम फ्रीक्वेंसी अलॉन्ग एक्स एक्सिस, इसलिए मैंने एक्स वन एक्स टू लिखा, बिकॉज दे आर परफॉर्मिंग एस एच एम अलॉन्ग एक्स एक्सिस, देयर मीन पोजिशन इज सेपरेटेड बाय डिस्टेंस ऑफ एक्स नॉट, तो मीन टू मीन डिस्टेंस इज एक्स नॉट, वेयर एक्स नॉट इज ग्रेटर देन ए, मीन टू मीन का जो सेपरेशन है वो ग्रेटर देन एम्पलीट्यूड है, दैट इज वॉट दे आर टेलिंग यू, इफ द मैक्सिमम सेपरेशन बिटवीन देम इज एक्स नॉट प्लस ए, द फेज डिफरेंस बिटवीन देयर मोशन इज, पहली बात तो फेज डिफरेंस निकालना है तो इनको सब्ट्रैक्ट कर लिया मैंने, राइट, और सब्ट्रैक्ट क्यों किया, ऐड क्यों नहीं किया, मैक्सिमम सेपरेशन की बात हो रही है, सेपरेशन इज सब्ट्रैक्शन, तो एक्स वन माइनस एक्स टू, यू अप्लाई साइन सी प्लस साइन सी माइनस साइन डी, यू गेट एक्स वन माइनस एक्स टू इक्वल टू सम फॉर्मूला, एंड दिस फॉर्मूला में जो कॉस वाला टर्म है वो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड है, इसका मतलब द सेपरेशन द डिफरेंस बिटवीन द टू एस एच एम इज अगेन एन एस एच एम, तो पहले ये शो करना पड़ता है, इट इज अगेन एन एस एच एम, मिल गया, राइट, अब मैक्सिमम सेपरेशन होगा मतलब एक्स वन माइनस एक्स टू की वैल्यू कितनी होगी, ए, और जब सेपरेशन मैक्सिमम है तो एम्पलीट्यूड भी मैक्सिमम है, राइट, तो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड के लिए कॉस की वैल्यू क्या होनी चाहिए, वन, सही है, तो आर की वैल्यू क्या बन गई, टू ए, और एक्स वन माइनस एक्स टू क्या हो गया, ए, राइट, तो आर इज टू ए एंड एक्स वन माइनस एक्स टू इज ए, सब्स्टिट्यूट कर दो, ए कैंसल, वन बाई टू साइन ऑफ फाइव माइनस फाइव टू बाई टू, साइन की वैल्यू वन बाई टू पाई बाय सिक्स पे होती है, जस्ट सॉल्व दिस एंड यू गेट पाई बाय थ्री, डन, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी ये लेंथी क्वेश्चन था, बाकी अभी सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल मतलब कंपेरेटिवली सिंपल, नेक्स्ट क्वेश्चन, ओके, गुड गुड क्वेश्चन, अ पॉइंट मास इज सब्जेक्टेड टू टू साइमल्टेनियस साइनोसॉइडल डिस्प्लेसमेंट, साइनोसॉइडल डिस्प्लेसमेंट मतलब एस एच एफ इन एक्स डायरेक्शन, एक्स वन ऑफ टी इज ए साइन ओमेगा टी एंड एक्स टू ऑफ टी इज ए साइन ओमेगा टी प्लस टू पाई बाई थ्री, एडिंग अ थर्ड साइनोसॉइडल डिस्प्लेसमेंट एक्स थ्री इक्वल्स टू बी साइन ओमेगा टी प्लस फाइव ब्रिंग्स द मास टू अ कंप्लीट रेस्ट, The value of b and phi is very good question. A question जितना difficult दिखता है उतना ही simple है provided. Provided chapter number 2 of 11th mathematical methods का vectors पता होगा तो. अब पहले तो question समझ लो, अच्छे समझ लो. हमारे पास थे दो displacement equation और एक particle. तो a point mass single point mass पे तुमने दो displacement equation apply कर लिए. थोड़ा मैथ्स पता होगा तो होगा सॉल्व. पहला इक्वेशन क्या है, ए साइन ओमेगा टी मतलब इनिशियल फेज इज जीरो, है ना, तो एक काम करता हूं, इनिशियल फेज इज जीरो, तुम एंगल कहां से मेजर करते हो, कहां से, एक्स एक्सिस से, तो एक काम करते हैं, इसको मान लेते हैं इनिशियल फेज, मतलब ये एक्स वन है, मतलब शुरू में हमने एक्स वन अप्लाई कर दिया पार्टिकल पे, सो दैट इट परफॉर्म्स एस एच एम अलॉन्ग एक्स एक्सिस, और साथ में साइमल्टेनियसली तुमने और एक अप्लाई किया x2, लेकिन x2 और x1 में कितना फेज डिफरेंस है, 2 पाई बाय 3, है ना, व्हाट इज 2 पाई बाय 3,
120, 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 120
बट वो उसके लिए तुमको वेक्टर्स पता होने चाहिए। और एम्पलीट्यूड क्या था? सेम था, यस सेम था, ए और ए। तो जो दूसरा एस एच एम है वो जो मैंने अप्लाई किया, वो मैंने अप्लाई किया विद सेम एम्पलीट्यूड, तो मैं लेंथ ऑफ द वेक्टर सेम रखूंगा, लेकिन कितना एंगल पे, 120, सही है, गुड। तो इन दोनों में एंगल कितना है, 2π/3। इज दिस राइट और इज दिस रॉन्ग, राइट? अब तीसरा बाद में सोचेंगे, पहले तो बताओ ये दोनों वेक्टर्स है क्या? यस, डिस्प्लेसमेंट इज अ वेक्टर क्वांटिटी। वेयर इज द रिजल्टेंट ऑफ दीज टू वेक्टर्स अलोंग द डायगोनल? एक्सेलेंट, तो यू रिमेंबर दैट इट इज अलोंग द डायगोनल, समथिंग लाइक दिस। चाहिए तो तुम ड्रॉ भी कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, यू कैन जस्ट ड्रॉ द डायगोनल। पैरेललोग्राम लॉ लगेगा यहाँ पे, पैरेललोग्राम लॉ 11th स्टैंडर्ड चैप्टर नंबर 2, दैट्स वेयर यू हैव द रिजल्टेंट, दिस इज रिजल्टेंट ऑफ 1 एंड 2। इसको फिलहाल मैं आर बोल देता हूँ, आर। सो आर इज द रिजल्टेंट ऑफ 1 एंड 2, राइट? हमको बोला है कि पार्टिकल को कंप्लीट रेस्ट पे लाना पड़ेगा, तो कंप्लीट रेस्ट पे लाने के लिए हमने तीसरा डिस्प्लेसमेंट अप्लाई कर दिया। क्या कर दिया? तीसरा डिस्प्लेसमेंट अप्लाई कर दिया। तो तीसरा डिस्प्लेसमेंट जो तुम अप्लाई कर रहे हो वो इसको अपोजिट होना चाहिए, रिजल्टेंट को क्या होना चाहिए, अपोजिट होना चाहिए, अपोजिट होना चाहिए, एग्जैक्टली अपोजिट होना चाहिए, और एम्पलीट्यूड भी सेम होना चाहिए। तो जो X3 ऐसा ही आना चाहिए विद द सेम एम्पलीट्यूड, बराबर? श्योर, गुड। तो यू हैव टू अंडरस्टैंड, अगर ऐसा है, अभी मैं इसको हटा देता हूँ, इसको हटा देते हैं, अगर ऐसा है तो ये एंगल भी 2π/3 होना चाहिए। कितना होना चाहिए? 2π/3। तो इनिशियल से कितना एंगल बन गया? 4π/3। तो 4π/3 और ए, मेरे 4π/3 एंड ए, टू सी 4π/3 एंड ए, ऑप्शन नंबर बी। इसको तो वेक्टर वेक्टर से सॉल्व कर लिया हम लोगों ने, गुड। सो रिमेंबर लामीज थ्योरम इज ऑल्सो एप्लीकेबल हियर, क्योंकि लामीज थ्योरम में यू नीड टू हैव 3 कॉन्करेंट कोप्लेनर वेक्टर्स, तो उससे भी सॉल्व कर लोगे तो आंसर आ जाएगा आपका। चलो अगला क्वेश्चन, और आई वॉज एक्सपेक्टिंग कि समवन विल आस्क कि एम्पलीट्यूड क्यों सेम, व्हाट इज द रिजल्टेंट ऑफ X1 एंड X2 अंडर रूट ऑफ पहले का एम्पलीट्यूड स्क्वायर ए स्क्वायर प्लस दूसरे का एम्पलीट्यूड स्क्वायर ए स्क्वायर प्लस 2AA कॉस ऑफ एंगल बिटवीन द टू, 2AA 2A स्क्वायर, व्हाट इज कॉस ऑफ 120 माइनस हाफ, कितना माइनस हाफ, तो वो तुम्हारा बन गया अंडर रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर। जिनको अभी भी याद नहीं आ रहा तो कैसे चलेगा, चल ही नहीं सकता, तुमको याद रखना पड़ेगा। इफ यू डू नॉट रिमेंबर वेक्टर्स तो गए। तो अंडर रूट ऑफ ए स्क्वायर, और बी भी ए है, बी मतलब सेकेंड डिस्प्लेसमेंट का जो भी एम्पलीट्यूड होगा वो ए ही है। तो 2a स्क्वायर cos ऑफ 120, cos ऑफ 120 इज माइनस 1/2, तो a स्क्वायर प्लस a स्क्वायर माइनस 1/2, तो a स्क्वायर माइनस a स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो बचा क्या, a स्क्वायर का रूट, व्हाट इज a स्क्वायर का रूट, a। तो जो रिजल्टेंट था ना x1 और x2 का वो कितने मैग्नीट्यूड का था, a, है ना, एम्पलीट्यूड वाज a। तो जो तीसरा वेक्टर है उसका एम्पलीट्यूड भी कितना होना चाहिए, that is why I said A. Agla question. A particle executing simple harmonic motion, a particle is executing simple harmonic motion of amplitude 5 cm has maximum speed 31.4 cm per second. The frequency of oscillation is very good. Frequency पूछा है, maximum speed बोला है, amplitude भी दिया है. Do you remember Vmax equals to A omega? याद है क्या?
What is Vmax का वैल्यू? 31.4 सेंटीमीटर पर सेकेंड. आई विल कीप इट इन सेंटीमीटर क्योंकि a इज ऑल्सो सेंटीमीटर. 5 a की वैल्यू कितनी है? 5. ओमेगा कितना होता है? 2 पाई n. ओमेगा कितना होता है? 2 पाई n. अब अच्छे से ध्यान दो यहां पे. कैन आई राइट डाउन 31.4 एज 3.14 इनटू 10? यस और नो? अरे हाँ कि ना. और 5 इंटू 2 इज 10, तो 10 पाई बराबर सही है. 10 10 पाई पाई बाय बाय, तो n कितना आ गया? 1 हर्ट्ज. खत्म. 1 हर्ट्ज इज द फ्रीक्वेंसी. ऑप्शन नंबर डी. टू सिंपल. क्विक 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 फास्ट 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 फास्ट. अगला क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन. वेरी गुड क्वेश्चन. ये अच्छा है. द एक्स टी मतलब डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ ऑफ अ पार्टिकल अंडरगोइंग SHM इज शोन बिलो. The acceleration of the particle at t equal to 4/3. सबका ध्यान यहाँ पे चाहिए. सबका ध्यान यहाँ चाहिए मेरे को. क्या पूछा है आपको? क्या पूछा है? Acceleration at t 4/3. What is the acceleration का equation? जल्दी. माइनस ओमेगा स्क्वायर. मैंने मैग्नीट्यूड कब बोला? मैंने बोला acceleration. तुम ओमेगा स्क्वायर x बोलोगे तो आंसर गलत आ सकता है. यू सी प्लस माइनस प्लस माइनस. गुड. माइनस ओमेगा स्क्वायर x होता है. What is x? What is x? What is x? अरे x होता है a sin omega t. If the particle starts from mean, हमको कैसे पता ग्राफ बोल रहा है? ग्राफ क्या बता रहा है तुमको? साइन वेव है तो x equals to a sin omega t. ग्राफ और क्या बता रहा है? x टाइम t equal to 0 पे x की वैल्यू 0 थी, ठीक कि नहीं? जब t 0 था तो x भी क्या है? 0. मतलब पार्टिकल कहाँ से स्टार्ट कर रहा है? तो फिर आ गया. वेरी गुड. देन यू नो ओमेगा इज 2 पाई बाय टाइम पीरियड स्क्वायर ए साइन 2 पाई बाय टी इंटू स्मॉल टी. करेक्ट. गुड गुड. तो ए इक्वल्स टू माइनस 2 पाई बाय टाइम पीरियड. अभी टाइम पीरियड कहाँ से समझेगा? ग्राफ से समझेगा. 8 सेकेंड का टाइम पीरियड है. कैसे बताता हूँ. मीन से स्टार्ट हुआ, मैक्सिमम एम्पलीट्यूड पे गया टी बाय 4. मीन से राइट एक्सट्रीम को कितना टाइम लगता है? टी बाय 4. राइट एक्सट्रीम से वापस मीन को कितना लगता है? टी बाय 4. उसके बाद लेफ्ट एक्सट्रीम पे टी बाय 4 और वापस मीन पे टी बाय 4. एक चक्कर खत्म हो गया. तो वन साइकिल कंप्लीट होने में कितना टाइम लगा? 8 सेकेंड. तो टाइम पीरियड कितना है? 8 सेकेंड. तो 8 सेकेंड का टाइम पीरियड है. तो टाइम पीरियड 8 सेकेंड का है. वेल, तो 8 सेकेंड का है. गुड. व्हाट इज एम्पलीट्यूड? दे अच्छे से दिया है 1. क्या दिया एम्पलीट्यूड? अरे लिखा है 1 और माइनस 1. तो व्हाट इज एम्पलीट्यूड? 1 इन सेंटीमीटर. इन सेंटीमीटर आंसर भी सेंटीमीटर में, कोई बात नहीं. तो ये 1 आ गया. साइन ऑफ 2 पाई बाय 8. एंड व्हाट इज टी? 4/3 इफ आई एम नॉट रॉन्ग. 4/3. यस. वेरी गुड. गुड. 1 जा 2 जा 2 2 कैंसिल. तो पाई बाय 3 आ गया. 1 जा एंड 4 जा. तो यू हैव a इक्वल्स टू पाई स्क्वायर बाय 16. पाई स्क्वायर बाय 16 माइनस के साथ ऑफ कोर्स. साइन ऑफ पाई बाय 3 रूट 3 बाय 2. तो रूट 3 बाय 2. तो यू हैव a इक्वल्स टू माइनस रूट 3 पाई स्क्वायर बाय 32 सेंटीमीटर पर सेकेंड स्क्वायर. ऑप्शन नंबर डी. नेक्स्ट क्वेश्चन. अगला क्वेश्चन. ओ गुड. ये क्वेश्चन 2022 CET PYQ भी है. दिस वन. इफ एक्स वी एंड ए, एक्स वी एंड ए डिनोट डिस्प्लेसमेंट वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन ऑफ अ पार्टिकल एग्जीबिटिंग सिंपल हार्मोनिक मोशन ऑफ पीरियड टी, विच ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट चेंज विद टाइम? डज नॉट चेंज विद टाइम मतलब इन चारों में से कौन सा फंक्शन कॉन्स्टेंट है? विच ऑफ द टर्म इज कॉन्स्टेंट?
तो अब चेक करना है तो करो, वैसे ट्रिक है उसका, पर ठीक है, आई गो वन बाय वन, स्टार्ट विद ऑप्शन ए। ऑप्शन ए की जगह पे तुम ऑप्शन सी से स्टार्ट करो, ऑलवेज बेटर। क्यों? क्योंकि ऑप्शन सी में जो भी टर्म्स है उसका सिर्फ स्क्वायर किया है आपने। तो इफ आई स्टार्ट विद ऑप्शन नंबर सी, आई हैव 80 प्लस 2 वी, 2 पाई वी इज एक्सेलरेशन, राइट? एक्सेलरेशन डिपेंड्स ऑन एक्स, ओमेगा स्क्वायर एक्स, हाँ कि ना? यस। टाइम पीरियड तो कांस्टेंट है तो ओमेगा भी कांस्टेंट है, क्योंकि टाइम पीरियड ऑफ एनी एक्सेलरेशन इज ऑलवेज कांस्टेंट। तो टी कांस्टेंट, ओमेगा कांस्टेंट, तो ये दोनों कांस्टेंट्स है। लेकिन रिमेंबर एक्स डिपेंड्स ऑन टाइम, ए साइन ओमेगा टी स्मॉल टी, है ना? यस करेक्ट। तो ये दोनों कांस्टेंट याद रखना, प्लस 2 पाई वी, यू नो वी आल्सो डिपेंड्स ऑन टी, क्योंकि वी इज ओमेगा रूट ऑफ ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर। तो एक्स डिपेंड्स ऑन टी, तो वी डिपेंड्स ऑन टी। या तो ऐसा इमेजिन कर लो ना, एक्स इक्वल टू ए साइन ओमेगा टी है, तो वी क्या आएगा? ए ओमेगा कॉस ओमेगा टी। तो ये जो एक्स था ये टाइम डिपेंडेंट है और ये भी टाइम डिपेंडेंट है, तो टाइम डिपेंडेंट प्लस टाइम डिपेंडेंट फंक्शंस विल चेंज, दे आर चेंजिंग विद टाइम, तो ये तो कांस्टेंट नहीं है। ऑप्शन नंबर ए चेक करोगे तो इट गोज ऑलमोस्ट सेम, क्योंकि सिर्फ तुमने स्क्वायर कर लिया। तो अभी तुम ऐसा बोलोगे ओमेगा रेज टू 4 एक्स स्क्वायर टी स्क्वायर प्लस 4 पाई स्क्वायर वी स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर मतलब टी स्क्वायर और वी स्क्वायर मतलब भी टी स्क्वायर, तो ये दोनों भी टाइम डिपेंडेंट है। लेट अस टेक ऑप्शन नंबर बी। चलो यहां ध्यान दो, जोक था क्वेश्चन, यू नो व्हाट इज ए बाय एक्स? ओमेगा स्क्वायर। अरे ए इक्वल्स टू ओमेगा स्क्वायर एक्स बोलते हो, तो ए बाय एक्स कितना हो गया? ओमेगा स्क्वायर। चलो कोई बात नहीं, ए के यहां पे क्या लिखा मैंने? ओमेगा स्क्वायर एक्स अपॉन एक्स, एक्स और एक्स क्या हो गया? कैंसिल। टाइम पीरियड कॉन्स्टेंट है, ओमेगा भी कॉन्स्टेंट है, क्योंकि ओमेगा टाइम पीरियड पर डिपेंड करता है। तो क्या हो गया? ये क्या हो गया? कॉन्स्टेंट। तो दिस विल नॉट चेंज विद टाइम, सो विच ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट चेंज विद टाइम इज ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगेन दिस क्वेश्चन इज अ प्रोबेबल कैंडिडेट फॉर सीईटी। स्टार्टिंग फ्रॉम द ओरिजिन, मतलब एक्स इक्वल्स टू ए साइन ओमेगा टी, क्योंकि मोशन ओरिजिन से स्टार्ट हुआ। अ बॉडी ऑसिलेट सिंपल हार्मोनिकली विद अ पीरियड ऑफ 2 सेकंड्स, आफ्टर व्हाट टाइम विल इट्स काइनेटिक एनर्जी बी 75% ऑफ टोटल एनर्जी। सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको बोला कितने टाइम के बाद काइनेटिक एनर्जी ये 75% ऑफ टोटल एनर्जी होगा। यू नो व्हाट इज काइनेटिक एनर्जी? हाफ के ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर। 75% मतलब 75/100, दैट इज 3/4। चलो ठीक है, एक स्टेप बढ़ जाएगा, 3/4। व्हाट इज टोटल एनर्जी? हाफ के ए स्क्वायर, ऐसा होता है ना? कैंसल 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 कैंसल, 3 और 4। तो यू हैव ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर इक्वल्स टू 3a² / 4, मतलब यू हैव एक्स स्क्वायर इक्वल्स टू ए स्क्वायर माइनस 3a² / 4। एक में से 3/4 गया, 1/4 इज लेफ्ट, तो 1/4 इज लेफ्ट। और थोड़ा सा इन अ फनी वे यू शुड बी एबल टू सब्ट्रैक्ट नंबर्स। फनी वे, हम इंडियंस हैं, वी मोस्टली आर सेंसिटिव अबाउट डिविजन ऑफ प्रॉपर्टीज, है ना? अगर आई हैव अ सिबलिंग तो प्रॉपर्टी हाफ हाफ होगा, इफ आई हैव टू सिबलिंग्स तो 1/3 होगा, मुझे 1/3 मिलेगा तो बचा हुआ 2/3 जाएगा किसी और के पास, माई सिबलिंग्स। हम लोग अगर 4 लोग हैं तो 1/4, 1/4, 1/4, 1/4, मतलब आई गेट 1/4 एंड द रिमेनिंग 3 ईच ऑफ देम गेट 1/4, मतलब आई गेट 1/4 एंड व्हाट आई नॉट गेट इज 3/4। तो एक में से 3/4 माइनस कर रहे थे। क्रॉस मल्टीप्लाई करने के लिए जो सिखाते हैं वो बहुत गलत तरीका है। यू डू 4a² माइनस 3a² अपॉन 4, वेल एक में से 3/4 गया तो 1/4 बचा। इन नंबर्स के साथ यू हैव टू स्टार्ट प्लेइंग, यू डू नॉट डू दिस काइंड ऑफ टाइम वेस्ट, वेस्टेज ऑफ टाइम है वो। तो ए बाय 2 एंड दे हैव टोल्ड यू दैट द पार्टिकल स्टार्ट्स फ्रॉम ओरिजिन,
मतलब x इक्वल्स टू ए साइन ओमेगा टी, बराबर गुड। ए ए गया, साइन ओमेगा टी इज हाफ, मतलब साइन ऑफ पाई बाई थ्री, पाई बाई थ्री की पाई बाई सिक्स, पाई बाई सिक्स, सो ओमेगा टी इज पाई बाई सिक्स, तो टी इज पाई बाई सिक्स ओमेगा, एंड ओमेगा इज टू पाई बाय टाइम पीरियड, टू पाई बाय टाइम पीरियड कैंसल्स आउट, यस, देन यू हैव टी इक्वल्स टू कैपिटल टी गोज अप, दैट इज 12, टाइम पीरियड था 2 सेकेंड, इफ आई एम नॉट रॉन्ग 2 सेकेंड है ना, यस, दैट इज 1/6, आंसर शुड बी 1/6, ऑप्शन नंबर डी, देखो बराबर है, गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेरी गुड, वेरी सिंपल, अगला क्वेश्चन, वेरी गुड, वेरी सिंपल। सबसे पहले फॉर अ पार्टिकल एग्जीक्यूटिंग एस एच एम द डिस्प्लेसमेंट एक्स इज गिवन बाय ए कॉस ओमेगा टी, मतलब पार्टिकल कहाँ से स्टार्ट किया, कहाँ से स्टार्ट किया, एक्सट्रीम से, अभी याद रखना एक्सट्रीम से स्टार्ट किया, एक्सट्रीम पे, एक्सट्रीम पे पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होता है, काइनेटिक एनर्जी जीरो होता है, क्योंकि एक्सट्रीम पे वेलोसिटी जीरो होता है, पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होता है, याद रखना है। आइडेंटिफाई द ग्राफ विच रिप्रेजेंट्स द वेरिएशन ऑफ पोटेंशियल एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी नॉट काइनेटिक, पोटेंशियल एनर्जी एज अ फंक्शन ऑफ टाइम एंड डिस्प्लेसमेंट एक्स, ठीक। पार्टिकल ने स्टार्ट कहाँ से किया, तो एट टी इक्वल टू जीरो पार्टिकल कहाँ था, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट पे, तो एट टी इक्वल टू जीरो पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होना चाहिए। नाउ लुक एट द ग्राफ, लुक एट द ग्राफ, पोटेंशियल एनर्जी वर्सेज टाइम और पोटेंशियल एनर्जी वर्सेज डिस्प्लेसमेंट, ठीक। पोटेंशियल एनर्जी एट टाइम टी इक्वल टू जीरो क्या होना चाहिए, मैक्सिमम है, क्या मैक्सिमम, यस है, करेक्ट, श्योर, गुड, बराबर है। लुक हियर, लुक हियर, एट एक्स इक्वल्स टू जीरो, एट एक्स इक्वल्स टू जीरो पोटेंशियल एनर्जी इज जीरो, एंड एक्स इक्वल्स टू माइनस ए और प्लस ए पोटेंशियल एनर्जी इज मैक्सिमम, तो पहले ग्राफ में से पहला नंबर का कर्व और दूसरे ग्राफ में से विच नंबर, दिस इज थ्री है, उन्होंने एम लिख दिया, दैट इज नॉट एम रियली, इट्स नॉट एम, इट्स थ्री। तो पहला और तीसरा, फर्स्ट एंड थर्ड, फर्स्ट एंड थर्ड ऑप्शन नंबर ए दिया, क्या ऑप्शन है, गुड, बैड। व्हाट अबाउट काइनेटिक एनर्जी, अभी कर ही रहे तो कर लेते, सेकेंड एंड फोर्थ, तो काइनेटिक एनर्जी पूछा था 2 एंड 4, गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगेन सिंपल, इन अ सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर एट मेन पोजीशन, एट मेन पोजीशन काइनेटिक एनर्जी इज मिनिमम, पोटेंशियल एनर्जी इज मैक्सिमम, सही है क्या, मेन पोजीशन पे काइनेटिक इज मैक्सिमम एंड पोटेंशियल इज मिनिमम, राइट, तो काइनेटिक इज मैक्सिमम, पोटेंशियल इज मिनिमम, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, मैप इज ग्राफ, वेरी गुड, 2015, फॉर अ सिंपल पेंडुलम a graph is plotted between its kinetic energy and potential energy against displacement, ye to theory class mein karwaya hai ye graph, ye maine theory class mein aapko graph plot karke diya hai, this one, okay, which of the following represents this correctly, abhi bhi bataya maine just now, at extremes potential energy is maximum and at mean it is zero, so for potential energy as you see from mean towards extreme potential energy increases, एंड फॉर काइनेटिक एनर्जी इट इज अदर वे अराउंड, तो पहले से पोटेंशियल आइडेंटिफाई करो, पोटेंशियल, पोटेंशियल ये है क्या, मीन से ज्यादा एक्सट्रीम की तरफ बढ़ रहा है और काइनेटिक कम हो रहा है, सही है, सही है, तो कौन सा ऑप्शन आएगा, ऑप्शन बी है, ऑप्शन बी होना ही चाहिए, डन, और हमने तो थ्योरी क्लासेस में कवर किया ये। अगला क्वेश्चन, एन आइडियल स्प्रिंग विथ स्प्रिंग कॉन्स्टेंट के is hung from the ceiling, so you have a spring with spring constant k, इसको तुमने एक सीलिंग से हैंग कर दिया, and a block of mass capital M is attached to its lower end, उसके नीचे तुमने एक लोड लगा दिया, the mass is released, mass को छोड़ दिया अब, with its spring initially unstretched, तो पहले जो spring था वो stretched नहीं था, अब mass छोड़े तो stretching होगा, it will stretch, then the maximum extension in the spring is, what a joke, बताओ कैसे solve करते हो, इट्स अ जोक, वर्क एनर्जी, बताओ कैसे सॉल्व करते हो, वर्क एनर्जी थ्योरम, ठीक है, वर्क एनर्जी थ्योरम बताओ,
सही बोल रहे हो, पर बताओ, वर्क डन बाय द लोड इन स्ट्रेचिंग द स्प्रिंग इज इक्वल टू पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड इन द स्प्रिंग। सो वर्क एनर्जी थ्योरम का मतलब क्या होता है? बॉडी पे जितना भी वर्क हुआ वो या तो काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में अपियर होगा या फिर पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में अपियर होगा। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। यू सी देयर इज एन ऑब्जेक्ट वाटर बॉटल विच इज एट रेस्ट, करेक्ट। अब मैं इस पे वर्क करता हूँ, वर्क इज एनर्जी, राइट, विच कैन नीदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड। तो ये जो वर्क हुआ वो कहाँ गया? तो मैंने जब इस बॉटल को पुश किया, वर्क किया, तो बॉटल स्टार्ट्स मूविंग, नाउ इट इज इन मोशन, तो नाउ इट हैज काइनेटिक एनर्जी। तो जो मैंने वर्क किया था बॉटल के ऊपर वो किस में कन्वर्ट हो गया? काइनेटिक एनर्जी। आई विल टेक अनदर एग्जांपल। मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है जो ग्राउंड पे था, व्हाट इज पोटेंशियल एनर्जी? जीरो। नाउ आई डू वर्क, पिक दिस ऑब्जेक्ट अप एंड कीप इट एट सम हाइट। तो जो मैंने वर्क किया, इट इज एनर्जी विच कैन नीदर बी क्रिएटेड नॉर डिस्ट्रॉयड, कहाँ गया? स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ पोटेंशियल एनर्जी। तो यहाँ भी तो वैसा ही क्वेश्चन है ना। हमारे पास एक रिजिड सपोर्ट था, इस रिजिड सपोर्ट के नीचे एक स्प्रिंग था, एक स्प्रिंग था, स्प्रिंग विच इज इनिशियली अनस्ट्रेच्ड, राइट। ये अनस्ट्रेच है, हमने लोड लगा दिया और लोड को अब रिलीज कर देंगे। तो अब मैंने लोड को कर दिया रिलीज, इस लोड ने इस स्प्रिंग पे वर्क कर दिया टू प्रोड्यूस एक्सटेंशन ऑफ द स्प्रिंग। तो स्प्रिंग इज स्ट्रेच्ड नाउ, कितना एक्सटेंशन प्रोड्यूस किया? लेट अस से एक्स, ठीक है, गुड। तो वर्क डन इज इक्वल्स टू पोटेंशियल एनर्जी, वर्क डन इज फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट होता है कि नहीं, और पोटेंशियल एनर्जी ऑफ स्प्रिंग इज हाफ के एक्स स्क्वायर। एक्स और एक्स कैंसिल हो गया, व्हाट इज फोर्स? एम इंटू जी, एम जी इक्वल्स टू हाफ के एक्स। तुमको क्या पूछा है? के पूछा है क्या? क्या पूछा है तुमको? क्या पूछा है? मैक्सिमम एक्सटेंशन एक्स पूछा है। तो व्हाट इज एक्स? टू एम जी बाय के। तो टू एम जी बाय के ऑप्शन नंबर बी है क्या? ऑप्शन बी हो गया, डन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, और थोड़ा सा केयरफुल रहना। ये जो वर्क एनर्जी थ्योरम है ना, नॉर्मली इन बुक्स एनर्जी मतलब काइनेटिक एनर्जी, तो तुमको सारे एग्जांपल वो काइनेटिक एनर्जी के देते हैं, राइट। तो वैसा कुछ नहीं है, इट इज ऑल्सो एप्लीकेबल टू पोटेंशियल एनर्जी ऑल्सो। नेक्स्ट क्वेश्चन, अ बॉडी एग्जीक्यूट सिंपल हार्मोनिक मोशन, द पोटेंशियल एनर्जी, द काइनेटिक एनर्जी एंड टोटल एनर्जी आर मेजर्ड एज अ फंक्शन ऑफ डिस्प्लेसमेंट। तो यू आर मेजरिंग थ्री एनर्जीज एज अ फंक्शन ऑफ डिस्प्लेसमेंट, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू? पोटेंशियल एनर्जी इज मैक्सिमम व्हेन एक्स इक्वल टू जीरो, गलत बात है, वो तो जीरो होता है एक्स इक्वल टू जीरो पे। काइनेटिक एनर्जी इज मैक्सिमम व्हेन एक्स इक्वल टू जीरो, सही बात है। टोटल एनर्जी इज जीरो व्हेन एक्स इक्वल टू जीरो, टोटल एनर्जी कभी जीरो नहीं होता है। काइनेटिक एनर्जी इज मैक्सिमम व्हेन एक्स इज मैक्सिमम, ये भी गलत है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, कैसे कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, सिंपल सिंपल जोक। टोटल एनर्जी ऑफ पार्टिकल एग्जीक्यूटिंग एसएचएम इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्स, प्रोपोर्शनल टू एक्स स्क्वायर, इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स एंड प्रोपोर्शनल टू एक्स इज टू हाफ, इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स। व्हाट इज टोटल एनर्जी ऑफ अ पार्टिकल एग्जीक्यूटिंग एसएचएम? हाफ के ए स्क्वायर, वो एक्स पर डिपेंड करता ही नहीं, इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगेन अ जोक। द इक्वेशन ऑफ मोशन ऑफ पार्टिकल इज डी टू वाई बाई डी टी स्क्वायर प्लस के वाई इक्वल टू जीरो। अब देखो, तुमको ये नहीं बोला कि एस एच एम है, तुमको पता होना चाहिए कि ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन है ये एस एच एम का है। तुमको बोला इक्वेशन ऑफ मोशन इज डी टू वाई बाई डी टी स्क्वायर प्लस के वाई इक्वल टू जीरो, वेयर के इज पॉजिटिव पॉजिटिव कॉन्स्टेंट, वेरी गुड। द टाइम पीरियड ऑफ मोशन इज, डू यू रिमेंबर वॉट इज डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ एस एच एम? इफ यू रिमेंबर, डी टू वाई बाई डी टी स्क्वायर, डी टू वाई बाय डी टी स्क्वायर प्लस ओमेगा स्क्वायर वाई इक्वल्स टू जीरो। हम लोग सिर्फ एक्स के फॉर्म में लिखते हैं, हम लोग डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन एक्स मानते हैं, तो डी टू एक्स बाई डी टी स्क्वायर प्लस ओमेगा स्क्वायर एक्स इक्वल्स टू जीरो लिखते हैं। यहाँ पे वाई में वाइब्रेशन हो रहा है, ठीक है, तो व्हाट इज ओमेगा स्क्वायर? जल्दी बोलो,
के, तो व्हाट इज ओमेगा? रूट के. व्हाट इज टाइम पीरियड? 2 पाई बाय ओमेगा. तो व्हाट इज टाइम पीरियड? 2 पाई बाय रूट के. तो तुमको भी तो टाइम पीरियड पूछा था ना, 2 पाई बाय रूट के. ऐसे क्वेश्चन सीईटी के लिए भी एक्सपेक्ट मत करना, टू सिंपल. अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन. 2005 AI ट्रिपल ई नाम का एग्जाम था तब. हाँ अभी तो बताओगे, तीसरी बार आ रहा है. साइंस को ओमेगा टी मैंने कल के लेक्चर में बताया, सिंपल हार्मोनिक लेना है क्या? नहीं. लेकिन पीरियोडिक है क्या? है, क्योंकि साइन इज पीरियोडिक. तो अगर आपको याद होगा आप प्रीवियस नॉलेज से, साइन स्क्वायर स्क्वायर आया तो इट इज पीरियोडिक बट नॉट हार्म बट नॉट सिंपल हार्मोनिक. और पीरियड होता है पाई बाय ओमेगा, वो तो हमने पहले सॉल्व करके रखा है. तो इट इज पीरियोडिक बट नॉट सिंपल हार्मोनिक विद अ पीरियड ऑफ पाई बाय ओमेगा. पाई बाय ओमेगा, पाई बाय ओमेगा, क्यू पाई बाय ओमेगा, साइन स्क्वायर ओमेगा टी. व्हाट इज साइन स्क्वायर थीटा? 1 माइनस कॉस 2 थीटा बाय 2, 1 माइनस कॉस 2 ओमेगा टी बाय 2. यहाँ पे ओमेगा डैश इज 2 ओमेगा, टाइम पीरियड इज 2 पाई बाय ओमेगा डैश, तो 2 पाई बाय 2 ओमेगा, तो टाइम पीरियड इज पाई बाय ओमेगा. तो अब बताओ सी की डी. हाँ डी. तो पीरियडिक बट नॉट सिंपल हार्मोनिक, अगर सी दिया भी है तो नहीं आएगा, आंसर डी आएगा. गुड, ओके. अगला क्वेश्चन, अब इसको आई डोंट अंडरस्टैंड व्हाई डू यू वांट टू राइट दिस. लेट्स गो अहेड विद नेक्स्ट क्वेश्चन. अ बॉल ऑफ मास m व्हिच इज 0.5 किलोग्राम is attached to the end of a string having length L which is 0.5 meter. तो एक बॉल है जिसका मास 0.5 kg है, लेंथ 0.5 मीटर है स्ट्रिंग का. द बॉल इज रोटेटेड रोटेटेड ऑन अ हॉरिजॉन्टल सर्कुलर पाथ अबाउट वर्टिकल एक्सिस. बॉल इज रोटेटेड ऑन अ हॉरिजॉन्टल सर्कुलर पाथ. कौन सा मोशन? कॉनिकल पेंडुलम. कॉनिकल पेंडुलम, दिस इज कॉनिकल पेंडुलम. ये आना चाहिए था आपको रोटेशनल डायनामिक्स से सर्कुलर मोशन के पार्ट में, इन्होंने यहाँ दे दिया ऐसे, तो कोई बात नहीं. राइट, द बॉल इज रोटेटेड ऑन हॉरिजॉन्टल सर्कुलर पाथ अबाउट वर्टिकल एक्सिस. द मैक्सिमम टेंशन दैट द स्ट्रिंग कैन बियर इज 324 न्यूटन. द मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू ऑफ एंगुलर वेलोसिटी ऑफ द बॉल इज. सिंपल सा क्वेश्चन है. तो चलो इस चैप्टर में आ गया तो कर लेंगे, वैसे इस चैप्टर में नहीं आना चाहिए था ये, बट एनी वेज. तो यू हैव अ स्ट्रिंग जिसका लेंथ है 0.5, यू हैव अ बॉल अटैच टू इट विच इज ऑफ मास 0.5, देन यू बेसिकली ब्रिंग इट हियर एंड देन यू गिव इट अ हॉरिजॉन्टल पुश सो दैट इट परफॉर्म्स हॉरिजॉन्टल सर्कुलर मोशन. दिस इज द एंगल थीटा. और हॉरिजॉन्टल सर्कुलर मोशन अबाउट वर्टिकल एक्सिस होता है, पता होना चाहिए. यू हैव अ टेंशन टी ओवर हियर, देन वी ड्रॉ लाइन ओवर हियर. This is weight mg which is vertically downwards. This is t cos theta. क्योंकि ये theta तो ये भी theta. If that is theta, you have here t sin theta. T sin theta provides necessary centripetal force. तो t sin theta is doing mv square by r. It is providing centripetal force. आपको क्या चाहिए था? Angular velocity. यू नो इसका एम आर ओमेगा स्क्वायर भी फॉर्मूला बनता है, पता है ना? नहीं याद होगा तो वी इक्वल टू आर ओमेगा लिख लो फिर. तो वी इक्वल्स टू आर ओमेगा लिख लो, तो आर स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर बाय आर, तो एम आर ओमेगा स्क्वायर. ओके, तीन फॉर्मूला आते हैं ना सेंट्रिपिटल फोर्स के, तीन आते हैं क्योंकि सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन के तीन आते हैं. व्हाट इज सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन? वी स्क्वायर बाय आर ओमेगा स्क्वायर एंड वी ओमेगा. वेरी गुड. Then maximum tension is 324. Very good. और आपको problem आ गया ना, कैसे solve करें आप? गड़बड़ हो गई, ये r है, this is radius. बराबर, this is radius. Yes. This is length. Yes. So what is sin theta from diagram?
अपोजिट साइड अपॉन अपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो आर बाय एल, तो व्हाट इज आर, व्हाट इज आर, एल साइन थीटा, देयरफॉर आई कैन राइट डाउन टी इक्वल टी साइन थीटा इक्वल्स टू एम आर विच इज एल साइन थीटा इंटू ओमेगा स्क्वायर, ठीक, साइन थीटा गया गया, तो यू हैव ओमेगा स्क्वायर इक्वल्स टू टी बाय एम एल, टी की वैल्यू दी है, एम की वैल्यू दी है, एल की वैल्यू भी दी है, टी की वैल्यू 324 बोली है, एम की वैल्यू 0.5 है और एल की वैल्यू भी 0.5 है, मतलब 324 बाय 25 इंटू 10 रेस टू माइनस 2 है ना, करेक्ट, यस, ये ऊपर जाएगा तो ओमेगा स्क्वायर इज 324 इंटू इंटू व्हाट 100, 10 रेस टू माइनस 2 पर जाकर 10 रेस टू प्लस 2 हो गया 25, 25 वन्स आर 25 फोर्स आर, व्हाट इज 324 का स्क्वायर रूट 18 और 4 का स्क्वायर रूट 2, तो व्हाट इज ओमेगा 36, तो आंसर शुड 36, ऑप्शन नंबर डी, चेक कर लो है क्या, यस पक्का, सो दैट्स इट फॉर टुडे।